ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰਦੀ ਸੀਗੀ। ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਕਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਗੱਲ 'ਤੇ ਡਿਸਕ੍ਰੀਮੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ। ਐਂਡ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਰ ਗੱਲ, ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਵੇ ਆਪਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਹੀ ਸਲਾਹ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ। ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਸਾਰੇ ਇੱਦਾਂ, ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ, ਕਦੀ ਇੱਦਾਂ ਭੇਦਭਾਵ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਵਗੈਰਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿ ਹਾਂ ਉਹ ਐੱਸ ਸੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਉਣਾ, ਜਾਂ ਉਹ ਐੱਸ ਸੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ। ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਨਾ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਪਾਈ, ਨਾ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ। ਸਾਡੇ ਬਸ ਇਹੋ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਬੰਦੇ ਇਕੁਅਲ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਓ ਪੀਓ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਸਪੈਂਡ ਕਰੋ। ਕਦੀ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹ ਛੋਟੀ ਜਾਤ ਦਾ ਜਾਂ ਵੱਡੀ ਜਾਤ ਦਾ, ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਰੈਗਿੰਗ ਸਾਡੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਬੈਂਡ ਹੈ, ਅਤੇ ਰੈਗਿੰਗ ਵਾਲਾ ਮੁੱਦਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹ ਵਾਲੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ। ਕੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ? ਫਿਰ ਬਿਲਕੁਲ ਫਿਰ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬੇਕਸੂਰ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ, ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਪੂਰੀ ਜਾਂਚ ਪੜਤਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਸੱਚ ਸਾਹਮਣੇ। ਮੈਂ ਜਗਦੇਵ ਸਿੰਘ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਆਇਆ। ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਦਿਓਰ ਵੀਰ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿ ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਜ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਵੀਰ ਦਵਿੰਦਰ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਖਤਰਾ ਹੈ ਕਿ ਪੀ ਸੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਤੇ ਪੁਲਿਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਨਾ ਕਰ ਲਵੇ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਧਿਆਨ ਦੋ ਪੁਆਇੰਟਾਂ 'ਤੇ ਦਿਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਐੱਫ ਆਈ ਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਲੜਕੀ ਦੀ ਮਦਰ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਦੋ ਦਿਨ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਚੱਕਿਆ। ਜੇ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਦੋ ਘੰਟੇ ਸਾਡਾ ਫੋਨ ਨਾ ਚੱਕੇ, ਸਾਡੇ ਭਾਅ ਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ। ਅਸੀਂ 100 ਥਾਂ 'ਤੇ ਉਹਦੇ ਫਰੈਂਡ ਸਰਕਲ ਤੋਂ, ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਫੋਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਚੱਕ ਰਿਹਾ। ਲੜਕੀ ਦੀ ਮਦਰ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਾਲਜ ਨਾਲ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਫਰੈਂਡ ਸਰਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਰੂਲਿੰਗ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਐੱਸ ਸੀ ਐੱਸ ਟੀ ਐਕਟ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਡੀ ਐੱਸ ਪੀ ਲੈਵਲ ਦਾ ਅਫੀਸਰ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰੇਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈਗੀ, ਉਹ ਵੀ ਹੋਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 350-400 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਦਲਿਤ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿਹਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਆਪਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰਾਧਰ ਉਸ ਬੇਟੀ ਪੰਪੋਸ਼ ਨੂੰ, ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਵੀ ਆਈ ਪੀ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪਦਾ ਮੋਨੀਟਰ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਆਈ ਪੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੁੱਕੇ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਕਰਦੀ ਆ, ਔਰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਦਾ ਜਨਮਦਿਨ ਵੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਉਹਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕਮਰੇ ਜਾ ਕੇ ਮਨਾਇਆ। ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੀ ਥਾਰੋ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਤਾਲੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਅੰਡਰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੈ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਪੁਲਿਸ ਆ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜੇਸੀ 'ਚ ਬਿਠਾਏਗੀ, ਔਰ ਕਿਹੜੇ ਥਾਣੇ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗੀ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਬੱਚੇ ਹੁਣ ਕਾਲਜ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦੀ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਹੋਈ ਹੈ ਬੱਚੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੱਸਦੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖੁਦ ਦਾ ਮਨ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਟੀਚਰ ਜੇ ਅਲੱਗ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਇਹ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੀ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਸਹੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਨੰਬਰ 2 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਅਦਾਰੇ ਨੂੰ ਇਸ ਤੋਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਗੇਨ ਜਾਂ ਹੋਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਗਲਤ ਰੰਗਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਸਾਨੂੰ 5-6 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਇੱਥੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਐੱਸ ਸੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਫਰਕ, ਨਾ ਕਦੇ ਟੀਚਰਸ ਨੇ, ਨਾ ਕਦੇ ਕਲਾਸਮੇਟਸ ਨੇ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਬਲਕਿ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇੰਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਐੱਸ ਸੀ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੌਣ ਆ ਕੌਣ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਦੇ ਇਸ, ਮਤਲਬ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਬਿਜ਼ੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਹੋਰ ਟੈਨਸ਼ਨਸ ਬਹੁਤ ਨੇ ਇਗਜ਼ਾਮ ਕਰਕੇ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਇਹ ਕਦੇ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈਗੀ, ਨਾ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦਾ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਬਲੇਮ ਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਬੇਬੁਨਿਆਦ ਨੇ। ਕੀ ਪਤਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁਣ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ ਕੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀ ਮਨ ਘੜਤ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਇੱਥੇ ਵਧੀਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕਲਾਸ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੀ, ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ, ਹੈ ਨਾ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ। ਇੰਨੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਇੱਥੇ, ਐੱਸ ਸੀ ਐੱਸ ਟੀ ਓ ਬੀ ਸੀ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਵੀ ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਸਿਰਫ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਛੱਡ ਕੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਕਿਉਂ ਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ? ਇਹ ਹੁਣ ਕਦੇ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਤੋਂ, ਵੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਇੰਨੇ ਬੱਚੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਕੁਛ, ਜਿੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿਣਾ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਹੁਣ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਡਾਇਰੀ 'ਚ ਕੀ ਹੈ, ਪਰ
पर इदा दी कोई बेस कोई बहुत वड्डी गल हुई होवे इदा दी कदे नहीं हुई पुलिस क्योंकि सिर्फ उन्हां दा हक सुनदी पई आ साडा वी इधर हक सुने है ना क्योंकि चलो हाँ सानू दुख है उहदी डैथ हुई आ मतलब साडे नाल रही आ तां साडे तों वध दुख नहीं हो सकदा पर गल आ वी साडा पक्ष वी सुणिया जावे बच्चों के जिहड़े विच फसे हुए ने है ना वी जिन्हां ने इन्नी साल मेहनत की 5-6 साल हुण सिर्फ एक महीना रह गया सी तुसीं एंड ते आके वी खराब कर रहे हो सारा कुछ दिस इज़ नॉट फेयर ना जिहड़े स्टूडेंट रह गए ने पिछे उहनां दा उन्होंने कैरियर खराब हो रहा इस चक्कर करके असी भी रोज़ गल्लां करते हैं सानू भी स्ट्रैस होंगे चीज़ों का भी की बनूगा किदा नहीं बनूगा है ना सो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए आ चंग वधिया तरीके ना जेडे भी लगते रिस्पोंसिबल उन्होंने सज़ा मिले पर इन्वेस्टिगेशन तो करो पहला जी सर अपना नाम दस के अपने बारे दस के हाँ जी सर मेरा नाम खुशविंदर सिंह है जी मैं बठिंडा तो आया जी तो मेरे दोस्त ने दविंदर बांसल जी उन्हों की बेटी निमिशा इतने पढ़ती है निमिशा बांसल तो वह एफ आई आर के नाम रजिस्टर किया गया तो वह बेचारे कल फिर जो गिरफ्तारियां शुरू हो गई तो पहला पुलिस का यह कहना सगा भी असं इनवैसटीगेट करा उस तो बाद जो गुनाहगार होया असी गिरफ़्तार करा राइट भी है बनता भी है जी तो हूँ जो प्रैशर च आ गए पुलिस ने गिरफ्तारियां शुरू करती तो बेचारे चले गए तो मैं उन्होंने कुछ पैसे दे के मैं कहें भी साडा वकील कर दो है ना तो मैं इस करके आया सी थोड़ा जहा मैं जानकारी भी ली है बच्चों तो आके भी कि होया की है असल दे विच जिहड़ा कमीशन है उहदे वल्लों दबाव बनाया जा रहा भी तुसीं बच्चे गिरफ़्तार करो जबकि उन्हां दी डिमांड यह होनी चाहिए है फिर इनवैसटीगेशन करो जिहड़ा गुनाहगार आ उहनूं गिरफ़्तार करो भी इन्हां नूं छेती अंदर करन दा जिहड़ा हैगा भी उह बहुत माड़ी मदभावना वाली गल है तो पंजाब दे लोकां नूं इह गल सोचनी चाहिए है भी ये बच्चे देखो डॉक्टर एक महीने बाद इन्हां ने डॉक्टर बन जाना सी और जिहड़ी बेटी पंपोश असीं उहदियां फोटोज़ देखियां है वो असी देखे भी किस तरह वो जिन्हें गैसट आते उन्होंने ऑनर करती थी सब तो पहले उन्होंने अगे रखा जाता है पिछले लंबे समय तो बेचारी बीमार से मानसिक तौर पर बीमार से इतों के जोड़े डॉक्टर ने साइकैट्रिस्ट उन्होंने उन्होंने इलाज चलता है लंबा ट्रैक रिकॉर्ड है और इतने आके ये भी पता लग गया मैंने वो फादर ने भी सुसाइड किया तो ये जो मौके का इंसीडेंट कोई है जिदे करके उन्हें बेचारी ने यह स्टैप चुकया ये कोई पुराना इस तरह की गल नहीं है वो घर भी गई है घर आके उन्हें आपकी मदर का कोई फोन नहीं चुकया तो यदा मतलब वो मदर ना भी नाराज़ से कुछ हो सकता है जी तो उन्होंने परिवार नाल भी साड़ी सिमथी है कोई ये नहीं भी साडे बच्चों नाल हो रहा तो इस करके है सो ये गल ते ध्यान देना चाहिए जो साडे लीडर्स ने उन्होंने हाथ बन के बेनती है भी इस तरह तुसीं क्रिमिनल राइट कराने वाला जिहड़ा काम है ना करो सारे इत्थे इकट्ठे है 350 बच्चा 1000 दे विचों इत्थे SCBC है ठीक है जी कि कदे उहदे नाल किसी नाल इस तरह की डिस्क्रिमिनेशन हुई है जी पिछले 26 साल तो यह इन्ना वधिया कॉलेज चल रहा है यूनिवर्सिटी चल रही है गुरुआ के नाते बने हुए कॉलेज ने सो हरेक बंदा आपके हित के हिसाब न कई यूट्यूबर हेट स्पीच कर रहे हैं तो साड़ी हथ बन के यही बेनती है CM साहब न और साढ़े जो अपने पुलिस मुखी ने भी यदी जी फिर इनवैसटीगेशन करके फिर बनती कार्रवाई करो तुम 9 तरीक न FIR दे रहे हो उन्होंने बच्चों फड़ फड़ के लिया रहे हो किसी का कोई पेरेंट्स नहीं है कोई ठीक है जी जी बच्ची गिरफ़्तार हुई है पता लगे भी फादर भी है नहीं है तो घर बैठी है भी साड़ा कसूर ही कोई नहीं है जो ये रात परिवार गए है मैंने मिल के तो ये बच्ची ने भी मैंने यही रोक के कहा भी मेरा अंकल कोई कसूर ही नहीं असी 1 साल तो साड़ी कोई बोलचाल भी नहीं हुई उहदे नाल क्योंकि अलग ब्लॉक च रहिंदी है इन्हां दा सैक्शन इकट्ठा नहीं है तो इस तरह दी गल्लां इह हो रही हैं तो जरूर इहनू मुद्दा बना के क्योंकि इत्थे G20 सम्मेलन है सरकार नूं दबाव च लिआंदा गया भी नहीं असीं एजिटेशन करांगे कैंडल मार्च एक दिन दे विच शुरू हो गए ने तो सारा उह सानूं तां इह लग रिहा है जी भी अगां आउण वाला इलैक्शन है ठीक है जलंधर दा ते और G20 नूं सरकार ते दबाव बना रहा यार और बड़े अफसोस की गल नौनियाल जी साडे बठिंडा रह चुके ने और एडे क्लास वधिया अफसर ने और वह भी दबाव च आ गए जी तो सानूं इस गल का अफसोस है भी उन्होंने इंसाफ करना चाहिए पहला उन्होंने सारे बच्चों का पुछ के पक्ष लेके सानूं सारिआं प्रति हमदर्दी है जिहड़ा बच्चा चला गया उहदे प्रति वह भी मान लो इस थान ते साडा बच्चा हुंदा ठीक है जी सो सारिआं नूं आपां नूं ये बच्चों ने सारा कुछ दस्सिआ भी इहदा इनवैसटीगेशन होनी चाहिए है प्रोपर 10 दिन का टाइम देन 15 दिन ठीक है जी फिर एक गल चल रही है भी यह 30-35 बच्चों का उन्हें ना लिया है जो टीचर का जोड़ा सैकटरी इलाज करता वो भी देखो जी उन्होंने जिदा इस तरह का इलाज करते हैं वह कहें भी तुम डायरी लिखो लिखो जो थोड़े भावनावें है वो इस तरह की जिमें किसी ने कहता कमरा छड़ता जी नाल नाराजगी हो गई किसी ने ग्रुप छड़ता वो नाराजगी यहोजी गल् हो सकती नोक चोक ना कि उन्होंने कोई जाति विखो ऐसी एक्ट का परचा देता बिना गलों यदि कोई इनवैसटीगेशन ही नहीं हुई कोई कोई DSP कोई SP इनवैसटीगेशन करे प्रोपर जी सो ये गल है भी ये हम असी तो पंजाब अगे रख सकते हैं गल भी जोड़े लोग है जोड़े इस तरह का काम करने वाले है ये सारा एक प्लेटफॉर्म तैयार किया जाए यूट्यूबर जोड़े हेट स्पीचेज दे रहे हैं बहुत बहुत खतरनाक पंजाब वास्ते गल है
पंजाब नूं एक प्रयोगशाला के तौर पर वरत्या जा रहा है। तो साड़ी तो यही बेनती है सारे अगे भी उन्होंने पहला परचा दो, ठीक है। जिस तरह इन्होंने पटियाले किया, देखो दोवें कम्यूनिटीज दे उत्ते लड़ाउण दी कोशिश होई, लोग नहीं लड़े पर इन्हां ने दोवां नूं पनिश किया। सो सी एम साहब साढ़े बड़े सत्कारयोग ने, वो छेती असीं चाहुंदे हां वी ओह एक्शन लैण इहदे ते, इहनूं एवें ना छड्डण इस गल नूं, तां इहनूं इहदे पिछे इहदी इन्वेस्टिगेशन करन वी कित्थों इह गल बणाई जा रही है। सो इही मेरा कहना सीगा जी, मैं तां उहनां दा विचारां दा वकील करन आया सी, तां हुण इत्थे पता लग्गिआ वी ओह मतलब दो बच्चे वी गिरफ्तार हो गए है ना। सो चलो जो सानू भी गिरफ़्तार कर लैन, फिर जिहड़ा बच्चा बोलता जी उहनूं थ्रैट करदे आ के, तुसीं आ के तुसीं आए हो, साडा तुहाडा बहुत धन्नवाद। तुसीं सही गल मुद्दा रखो, तुसीं हरेक बच्चे नूं पुछो जो इत्थे पढ़दा है, ठीक है, भी इत्थे इस तरह की गल हुंदी है, ठीक है जी। हुण कई SCPC दे उल्ट ने, हो सकदा मैं भी नाल ना होवां, पर इहदा मतलब ये नहीं है भी तुसीं उहनां दे बणाए हुए चंगे इंस्टीट्यूट नूं ही निंदण लग जाओ, ठीक है जी। ये वो भी इतने गेम चलनी है। सो इन्हें बहुत थोड़ा धन्यवाद, तुम साड़ी गल सुनी। सो असी तो इस काम में इतने आ गए, सानू सारा कुछ पता लग गया, बहुत धन्यवाद। ये साडा एक बच्चे की जान गई है, असी उहदे घरदिआं नाल भी उहदे पूरे दुख च शरीक हाँ, असी सारे जने उन्होंने घर भी होके आए हाँ। बट जिहड़ी चीज़ उन्होंने FIR लिखाई है कि उन्हें जाति सूचक के आधार के उत्ते तो उन्हें मतलब उदा उन्हें इस करके उन्हें सुसाइड करनी पई, विचों पेरेंट्स के विचों कुछ कह रहा उदा मर्डर हो गया। बट चलो जो भी रिपोर्ट है वो तो पोस्टमार्टम के उत्ते जो सामने आ जाएगी वो दैट इज़ सैपरेट इशू। बट उन्होंने हर बच्चों के नाम जोड़े भी बच्चों के उन्होंने मूँह च नाम आए उन्होंने वो बच्चों के नाम वो FIR लिखा दते ने जोड़े उन्होंने क्लासमेट से। हुण इत्थे तुसी सारे बच्चे इत्थे इकट्ठे ने, तुसी सारे बच्चों अपने आधार पर किसी बच्चे फेयर इनकुायर कर लो, बच्चे 400 बच्चा इकट्ठा होया हो उन्होंने इनकुायर कर लो कि तुहाडे नाल कदी भी कास्ट बेसिस ते तुहाडे नाल कोई डिस्क्रिमिनेशन या तुहानू कोई कमेंट पास किया जाता सीगा। इत्थे तुहानू कोई एक बच्चा भी नहीं मिलेगा भी जिहड़ा कहेगा भी मेरे नाल कदी कास्ट बेस से कोई प्रॉब्लम आई या मेरे नाल कदी कोई रैगिंग हुई, कभी असी यहोजी चीज़ होई नहीं इस कैंपस के 97 तो चलता पाया। फिर मैनेजमेंट उन्होंने डीग्रेड करती सी, ये करती सी मैनेजमेंट ने, तो पिछले साल दिया फोटोग्राफ्स ने जड़िया पई ने फोटोग्राफ ये वो सारियां ऑनर कर रही है, बच्चा आप खुद ऑनर कर रहा है, वो बच्चे हर चीज़ से लीडिंग रोल दिता हो, मैनेजमेंट ने दिता होया, वो क्लास फैलोज ने दिता हो लीडिंग रोल दिता हो, बच्चों के नाम उन्होंने लिखवा दिते, पुलिस ने कोई इनकुआरी नहीं की, कुछ नहीं किया, सीधा बच्चे अज एक बच्चे अरैसट कर लिया। असी सानू एश्योरेंस दी गई सी कि असी पहले इनकुआरी करांगे, बड़ी फेयर इनकुआरी करांगे, 3 दिन तो बच्चों को बुला रहे थे कि बच्चे आन, बच्चे इतने बैठन, असी 3 दिन सैटरडे भी बच्चे आए, संडे भी आए, मंडे भी सवेरे आए, कोई उन्हां दी स्टेटमेंट लैन नहीं आया। सर हर कैटेगरी का बच्चा इतने सेगा, हुण इस वेले 450 बच्चा इतने SC ST कैटेगरी का कैंपस के हैगा। क्या बाकी जड़े है ने नोडल ऑफिसर जोड़े जिला डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर वाले दे या जिन्हों के भी कॉल्स आ रहे हैं भी असी इंज है जी आ रहे हैं जी थोड़े इंज हो गया जी थोड़े उंज हो गया, वो होया तो तुम आके इनकुआयर करो भी जे कुछ होया तो, जे उतो SC कमीशन तो सिर्फ फोन आ रहा जी बच्चों को अरैसट करो, उतो तो कॉल आनी चाहिए सी कि बच्चों की इनकुआयरी करो, तुम सारे कैंपस की इनकुआयरी करो जाके कि कुछ अनफेयर तो नहीं हो रहा, किसी नूं जस्टिस जे उन्होंने जस्टिस मिलना चाहिए, तो जोड़े 7 बच्चे जिन्हों के FIR नाम ने उन्होंने भी जस्टिस नाल इक्वली मिलना चाहिए। जे जे ये कैंपस के कोई मेरी सारियां यही रिक्वेस्ट है तुहाडे मीडिया राही कि जे कोई भी अनफेयर इस तरह की कोई निकलती है कि बच्चे दे नाल किसी ने कोई मिसबिहेव किया या वो बच्चे नू किसी ने कास्ट बेस से कुछ मिसट्रीट किया या उन्होंने किसी ने ताना मारिया टॉन्ट किया तो वी शुड बी कैप्ट रिस्पोंसिबल। उन्हों किसी ने नहीं कोई यहोजा वर्ड यूज़ किया, पूरी क्लास में तुम मिल लो तो पूरे कॉलेज में मिल लो तो पूरे कॉलेज के किसी बच्चे भी यहोजा कोई कमेंट नहीं दिता जाता कि जरा जिस चीज़ को उन्होंने इशू बना के हाईलाइट किया। बच्चे जड़े बच्चे देखो बच्चे की ट्रीटमेंट चलती पी सी, सैकैटरी की ट्रीटमेंट तो अगे भी मैं दसिया चलती पी सी, उन्हें उस सैकैटरिस्ट का नाम ही बेच दे दिता, वो मदर ने दिता, वो मदर ने है ना, बच्चे का तो कोई सुसाइड नोट नहीं, बच्चा तो किसी का कुछ नहीं दे के गया, उन्हें वह देता वह नाम देता है वो ने जड़े स्टूडेंट किसी वो बच्चे दे सस्पिशियस बिहेवियर से कि 4 जने ने ये चारे मेरे बारे गल कर रहे ने, नो डाउट बच्चा साढ़े नहीं है इस वे वो
वो अलग दुख है, बट जड़ा इस तरह मदर वालों ये भी उदी मदर उदा दस रही है कि मतलब वो बच्चा सानू दसदा सी कि ए मेरे बारे गल्ला करदे ने, ए चार बच्चे मेरे वल वेख के हसदे ने। देखो साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स ने, उदी मेडिकेशन चलती पई सी, उदा डॉक्टर्स दी हिस्ट्री पहले दिन तो पुलिस लैके जा चुकी है, डे वन तो पुलिस कोलो उदी मेडिकल हिस्ट्री साढ़े कोलो जा चुके ने। उदे विच उदे ए भी है कि उदा फॉलोअप भी मेडिकेशन दा पूअर सी, उदी काउंसलिंग्स हुंदियां रहियां ने टाइम टू टाइम, वो काउंसलिंग दे विच भी उदी अपीयरेंस पूअर सी, भी वो प्रेजेंट नहीं सी हुंदी जदों उदी काउंसलिंग सैशन चलते सीगे। सो ये प्रॉब्लम्स तो उदिया दूजिया नाल चल ही रही सी। फिर वो चार तरीक तो घर गई हुई सी, पांच तरीक नू नीट दा एग्जाम सी, संडे सी, छे तरीक नू सवेरे आंदी है, उस तो बाद किसे स्टूडेंट नू नहीं मिलती। अपने उदे पे मदर ही कह रही है कि मैं दो दिन तो फोन कर रही हूँ, मेरा फोन नहीं चुक रही, पर उदे बावजूद भी किसे ने मदर नू नहीं ये पुछया तुसी फोन ट्रेस करो, उदा क्यों फोन किदे नाल उदी गल हुई है, उदी फोन कॉल रिकॉर्ड्स कढ़ो, कौन उन्हूं कह रहा है, किदे नाल उदी किस चीज़ ने उन्हें इंस्टिंक्ट दिता है, किदे नाल उह लड़ी है। कॉलेज दे विच तो उहदा किसे नाल कॉन्टैक्ट नहीं होया, किसे स्टूडेंट नाल कॉन्टैक्ट नहीं हुंदा, क्योंकि सारे बच्चे अपने बिजी सीगे, नीट दे एग्जाम देण तो बाद सारे आपो अपनियां ड्यूटीज़ ते सीगे, वो अपने कमरे दे विच सीगी, उहने आ के सुसाइड कर लैंदी है, तो घरों ही आती है, तो घरों आके उस तो बाद सुसाइड कर लैंदी है। तो उहदे विच जिहड़े इंस्टिंक्ट ते उहनूं बच्चियां तो कोई मिलिया ही ना, कोई ना कोई इंस्टिंक्ट तो चाहिए ही है ना सुसाइड वास्ते, उन्हें इंस्टिंक्ट किसी बच्चे तो नहीं मिले, पर उदे मदर ने जो ये नाम लिखाया हूँ उस तो बाद सुसाइड नोट कोई नहीं सी। फिर वो हैवीनैस तो ही मिलती सी जो SC ST एक्ट वाले पास तुर पे ने, हूँ वो सारे जथेबंदियां बिना किसी चीज़ की इनकुआरी तो वो आके बह गई ने। असी कुछ नहीं बोले, चार दिन हो गए ने इस कॉलेज के कोई कुछ नहीं बोलिया, सिर्फ इस करके कि चलो माँ प्यो का दुख है, माँ प्यो के दुख च सानू नाल उन्ना ही शामिल होना चाहिए, पर हुण अज हार के जदों सब बच्चे नूं एक नूं अरैसट ही कर लिया, जिस चीज़ नूं उहनूं घरों ही बुलाया गया कि तेरी असी वो स्टेटमेंट लैनी है, अज उहनूं अरैसट कर लिया। असीं मंग करदे हां कि घट्टो घट्ट पुलिस इनकुआरी ना करे, घट्टो घट्ट CBI इनकुआरी करेगा, पंजाब दे विच ते वैसे इनकुआरी कोई नहीं हुंदी, मतलब है जे इनकुआरी करदे ने जे स्टेटमेंटा लैंदे ने ते स्टेटमेंट क्यों ना तीन दिन तो लैण आए, जे सानू कह के गए ने भी असी स्टेटमेंट लै रहे हैं। हुण जिहड़ा बंदा जिहड़े बंदे दा वो कहिंदे ने माँ प्यो कहिंदे ने भी आ बंदा बोलदा पिया, उहदा नाम वो FIR च लिख देंदे ने, मैनू तो आप नूं नहीं ये समझ आ रही भी why they people are doing this thing। हाँ जी राजनीति दबाव, राजनीति के दबाव च काम हो रहा, मैनू नहीं पता किस इलैक्शन दे की ये चाहते ने, कि दबाव के उत्ते सारा कुछ करी जा रहे हैं, सारे पासे एको चीज़ चल रही है कि कैंडल मार्च धरने ला दियो जी, ये कर दियो जी, किसी ने आके पता किया, किसी ने नहीं आके पता किया कि कॉलेज का माहौल की है, कॉलेज के अज तक रैगिंग कभी नहीं हुई, कॉलेज के अज तक कभी कोई यहोजी मिसहैप नहीं होया, कॉलेज के अज तक कभी किसी ने किसी को टोंट नहीं मारिया यहोजा किसी कास्ट का, कॉलेज किसी को यही नहीं पता भी किसकी कास्ट की है तो किसकी की है। ईवन दैन सारे पासे एको ही हालात बने हुए ने, उहो ही पंजाब के हालात ने कि वो फलाना धरना बह जाएगा तो वह फलाना धरना आ जाएगा, वो स्पोंसर होना शुरू हो जाएगा, दैट्स ऑल। मैं बिल्कुल जी मैं कहना कि फिर इन्वेस्टिगेशन होवे, CP साहब नू मेरी रिक्वेस्ट है कि इन्वेस्टिगेशन फेयर करा के इनू FIR नू क्वैश करो, तो नो डाउट सिमथी साड़ी उन्हां नालों भी वध के होवेगी, वो माँ प्यो दे नाल जिन्हां दा बच्चा गया, क्योंकि साडा बच्चा गया, तुसीं बच्चा गया दा वेखो ना साडे कोल ते उहदियां फोटोग्राफ्स ने जिहदे विच उह जिहदे च असीं उहनूं लीड कीता होया, लीडिंग रोल ते आ पिछले साल, असीं उहदा माड़ा क्यों चाहना है, या मैनेजमेंट ने या टीचर्स ने या उहो ही प्रिंसीपल है जिहड़ी उहदे कोल ऑनर रह रही है, बच्चा भी खुश है, प्रिंसीपल भी खुश है, VC खुश है, सारा कुछ हैगा, तो क्यों असी मतलब कोई ये चाहेगा कि बच्चा जिहड़ा साडे हत्थों जावे।